हेलो, एम आई विजिबल टू ऑल ऑफ यू? हेलो हेलो, इज द साउंड इज क्लियर? यस सर। सो आई थिंक माय साउंड इज क्लियर एंड एंड यू कैन सी द स्क्रीन ऑफ माय कंप्यूटर लैपटॉप. टुडे वी विल गोइंग टू परफॉर्म द नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट इन द पावर सिस्टम वन lab, and that is the overcurrent relay. We will going to perform this we will perform this relay in this experiment, in this class, and we will going to perform this experiment, overcurrent relay experiment, in the virtual mode. Okay, so first we will going to know about the overcurrent relay. First we will going to discuss about the theory part, and after that we will going to perform the practical part with the virtual one. Okay, is that clear? Hello, hello, is that clear? One second. हेलो, एम आई ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? हेलो हेलो हेलो, प्लीज रिप्लाई, एम आई ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? हेलो, ओके. सो आई थिंक माई वॉइस इज क्लियर एंड यू कैन सी माई द लैपटॉप स्क्रीन. ओके ओके, सो इज माई स्क्रीन इज विजिबल टू ऑल ऑफ यू? हेलो, please reply, is my screen is visible to all of you? Hello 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 I don't know that this screen or my voice is audible or screen is visible to you. Please reply. Yes sir, it is visible. Okay, when I am asking, yes, sir, why am I asking this thing? Please at least confirm. Okay. So what happened that I don't know that it is not clear to you or not audible to you, then it is the waste of time. Okay. So today we will discuss about the we will going to perform the overcurrent relay. This is our experiment name, to perform the overcurrent relay. First of all, we will going to discuss the theory part, and after that we will going to perform this experiment. Okay, so what is the overcurrent relay? Can anyone tell me what is the definition of the overcurrent relay? Can anyone tell me what is the definition of the overcurrent relay? Can anyone tell me what is the overcurrent relay? Is this part is discussed in your theory class? Hello hello, I don't know that you are, is my voice is audible to you or not? Hello? Yes, sir, you are audible. Everyone? Like all of us, am I audible to you? All of? Yes, sir. Okay. So I am talking overcurrent, I am discussing about the overcurrent relay. First of all, we are going to discuss this thing in theory portion. After that, we are going to perform it on the virtual lab. Okay. So, what is the working principle of the overcurrent relay? Can anyone tell me what is the working principle of the overcurrent relay? So the basic working principle of the overcurrent relay is nothing but a normal current. Okay, a normal current flows through the coil,
and the magnetic effect generated by the coil, which is sufficient to move the moving element of the relay. And as it is the condition of the restoring the force greater than the deflecting force, what happened then? Then the current through the coil is increasing and the magnetic effect is increasing. Okay. And after the certain level, current and the deflecting force generated by the magnetic effect of the coil crosses the restraining force. Okay. And as a result, what happened? You can tell me that as a result, the moving element starts moving to change the contact position in the relay. Although there is the different type of overcurrent relay. You know that overcurrent relay is, there are many types of the overcurrent relay. Okay. And the basic working principle of the relay is the same, moreover the same for all the relay. Okay. So now we're going to the type. You can all we are discussing this thing, and you can see in my screen this working principle is written here. Okay. If you also read from here. Okay. So what is the type of the relay, the overcurrent relay? There are three types of the overcurrent relay. What are those? That is the instantaneous overcurrent relay. Second is the definite time overcurrent relay, and third is the inverse time overcurrent relay. Okay. So these three types are the overcurrent relay at present. Okay. So first of all, we are going to discuss about the inverse time overcurrent relay. So what is the construction of the inverse time overcurrent relay? Do you know what is the construction? Okay, Shaptarshik. Yes, sir. हम लोग का आज का जो लैब है दैट इज टू चेक द परफॉर्मेंस ऑफ ओवरकरंट रिले नाउ व्हाट इज रिले रिले इज नथिंग बट इट इज एन इंस्ट्रूमेंट विच विल जस्ट सेंस वेदर देयर इज सम फॉल्ट और नॉट कोई फॉल्ट हुआ या नहीं हुआ सिर्फ उसको ही हम लोग चेक करने वाले हैं भले रिले से लेकिन ये जो ओवर करंट इसका मतलब क्या है मतलब देयर इज अ करंट व्हेनेवर दैट इज ओवर सम वैल्यू सपोज मैं टॉलरेट कर सकता हूँ 5 एम्पियर को लेकिन मेरे को करंट दिया जा रहा है 6 एम्पियर या फिर 7 एम्पियर दैट मींस आई विल ब्रेक डाउन सो मुझको प्रोटेक्ट करने के लिए एक रिले है क्या रिले का काम क्या है रिले सेंस करेगा कि 5 एम्पियर से ज्यादा करंट लाइन में फ्लो होगा तो मेरे को वो कट आउट कर देगा ठीक है दैट मींस आई विल बी प्रोटेक्टेड सो ओवर करंट रिले सिंपल फंक्शन करंट विल बी हायर देन सम सेट वैल्यू देन इट विल परफॉर्म इट विल सेंस एंड इट विल send the signal to the circuit breaker. We know relay will not perform ये relay अकेला कभी perform नहीं कर सकते इसके साथ circuit breaker या फिर कुछ अलग instrument होगा तो उसको perform करना पड़ेगा relay plus circuit breaker. Relay क्या करेगा relay fault current को sense करेगा उसके बाद if there is any fault then it will send the signal to the circuit breaker. Circuit breaker will break the circuit. I think all of you know this thing because of you have already started in your diploma courses or first year courses, right? Now, here there are three types of relay: overcurrent relay, like instantaneous overcurrent relay, definite time overcurrent relay, inverse time overcurrent relay. As it is seen, it is visible in the screen. Basically, क्या होता है? Overcurrent relay का मतलब पता चलेगा. Now, what is instantaneous? Instantaneous means something that is instantaneous. मतलब fault हुआ तुरंत रिले काम करना चालू होगा फॉल्ट होगा तुरंत रिले काम करना चालू होगा तुरंत मतलब कुछ टाइम तो ऑब्वियसली लेगा कि सिग्नल जाएगा फिर रिले कॉइल घूमेगा रिले कॉइल चार्ज होगा तो कुछ टाइम ऑब्वियसली लेगा बट दैट इज द कंस्ट्रक्शन वाइज उसका अंदर जो टाइम होगा उसके हिसाब से बट हम लोग कोई भी मतलब हम लोग ये सब कुछ रिले के बारे में ये जो टाइप्स है इसके बारे में हम लोग अगले जब जिस सेमेस्टर में तुम लोगों का पावर सिस्टम प्रोटेक्शन होगा उस सेमेस्टर में पढ़ाया जाएगा बेसिकली ये जो पावर सिस्टम लैब का जो सिलेबस है ये मतलब पुराना वाला थ्योरी सिलेबस से मैच करता है पुराना वाला थ्योरी सिलेबस में पावर सिस्टम में तुम लोगों का प्रोटेक्शन सिस्टम था इसीलिए ये जो रिले सर्किट ब्रेकर ये सब कुछ इसका एक्सपेरिमेंट भी तुम लोगों के लैब में था लेकिन नया सिलेबस में पावर सिस्टम प्रोटेक्शन हटा दिया गया बट लैब में कुछ चेंज नहीं हुआ सो एंड दैट इज आई थिंक वेरी डिफिकल्ट टू यू नो कोऑर्डिनेट विद द थ्योरी पार्ट एंड द लैब पार्ट पर फिर भी मैं बोल रहा हूँ इंस्टेंटेनियस मतलब इंस्टेंटेनियसली इट विल वर्क डेफिनेट टाइम मतलब कुछ टाइम दिया गया यहाँ पर कोई भी फॉल्ट हुआ सपोज अभी फॉल्ट हुआ
सो रिले कब काम करेगा, हम लोग कुछ टाइम दे दिया है, ठीक है, सपोज 0.5 सेकंड एज अ डेफिनेट टाइम दे दिया है, ठीक है। तो अभी फॉल्ट रिले सेंस किए, बट ये क्या करेगा, इट 0.5 सेकंड के बाद रिले काम करना चालू कर देगा, ठीक है। सपोज 5 एम्पियर इज द सेट करंट, मेरा फॉल्ट करंट आ गया 6 एम्पियर, रिले फॉल्ट करंट को सेंस किए बट इट विल नॉट वर्क, क्योंकि मैंने वहां पर कुछ टाइम दे दिया है, ठीक है, सपोज 0.5 सेकंड दे दिए, तो रिले पहले करंट को सेंस किए, उसके बाद 0.5 सेकंड के बाद रिले एक्ट करेगा, ओके, दैट इज कॉल्ड द डेफिनेट टाइम रिले। एंड अनदर इज द इनवर्स इनवर्स टाइम रिले, सप्तर्षि आई थिंक इट इज प्लीज गो टू द इनवर्स पोर्शन देयर ऊपर जा, हाँ, इनवर्स टाइम ओवर करंट रिले। इनवर्स टाइम ओवर करंट रिले का मतलब क्या है, इनवर्स टाइम मतलब एंड ओवर करंट मतलब जितना ज्यादा करंट होगा उतना कम टाइम लगेगा इसमें, इनवर्स टाइम ओवर करंट मतलब टाइम के साथ करंट का जो रिलेशन है, टाइम के साथ करंट का जो रिलेशन है दैट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल, लार्ज करंट लो टाइम, ओके, लार्ज करंट लो टाइम, लो करंट लार्ज टाइम, दैट इज द इनवर्स, ओके। सो बेसिकली ओवर करंट रिले उसका कंस्ट्रक्शन तो सेम है, बट एक में दे रहा है कि इंस्टेंटेनियसली ये काम करेगा, दूसरे में कुछ टाइम के बाद ये काम करेगा, दैट इज डेफिनेट टाइम, अनदर इज इनवर्स टाइम, जितना ज्यादा करंट होगा उतना कम टाइम लगेगा, ओके। सो दैट इज द मतलब जस्ट इजी लैंग्वेज में बोलने से ऐसा ही बोलना पड़ेगा, अब तो टेक्निकल लैंग्वेज यहाँ पर लिखा गया है या फिर बुक में भी है, थोड़ा नीचे जाओ सप्तर्षि, थोड़ा इस फिगर में, हाँ, जैसे ये सब कंस्ट्रक्शन वाइज तो नेट में भी है, बुक में भी मिल जाएगा और ये सब थ्योरी क्लास में बताया जाएगा, अभी हम लोग सिमुलेशन में काम करेंगे, इसलिए जस्ट बेसिक थ्योरी की क्या है क्या नहीं है ये हम लोग जान चुके हैं। नीचे जाओ, नीचे जाओ सप्तर्षि, सप्तर्षि प्लीज, जो जो लिखा ना, जो वी रेफर द प्रीसेट वैल्यू, इसको एक बार सिलेक्ट करो, फर्स्ट लाइन, अच्छा फर्स्ट लाइन में देखो लिखा हुआ है कि वी रेफर द प्रीसेट वैल्यू ऑफ करंट इन द रिले कॉइल एज पिकअप सेटिंग करंट, इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने बोला है कि ओवर करंट मतलब मुझे 5 एम्पियर मैं टॉलरेट कर सकता हूँ लेकिन करंट आ रहा है उससे ज्यादा, सो ये 5 एम्पियर जो है ये मेरा सेट करंट, और वी कैन से इट इज द पिकअप सेटिंग करंट और पिकअप करंट, ओके। प्रीसेट वैल्यू मैंने प्रीसेट मतलब पहले से ही सेट किया जा रहा है, ठीक है, तो मैंने पहले से ही 5 एम्पियर को सेट कर दिया कि ये मेरा पिकअप वैल्यू है, अब फॉल्ट करंट मेरा 5 एम्पियर से ज्यादा होगा तो रिले काम करना चालू होगा, ओके। सो दैट इज द पिकअप वैल्यू, ओके, पहले से हम लोग जो वैल्यू को सेट कर रहे हैं, पहले से मतलब प्रीसेट कर रहे हैं हम लोग जो वैल्यू को, दैट इज कॉल्ड द पिकअप वैल्यू। अब करंट पिकअप करंट, वोल्टेज होगा ओवर वोल्टेज होगा तो दैट इज पिकअप वोल्टेज, ओके, फ्रीक्वेंसी होगा तो दैट इज पिकअप फ्रीक्वेंसी। सो यहां पर हम लोग ओवर करंट मेंटेन कर रहे हैं तो पहले से जो वैल्यू हम लोग सेट कर रहे हैं दैट इज कॉल्ड द पिकअप करंट, उसके ऊपर करंट जाएगा तो दैट विल बी ओवर करंट रिले, फाइन। अब नीचे जाओ थोड़ा, यहां पर देखो इस फिगर में डेफिनेट टाइम डिले, सो इसका मतलब क्या है कि करंट तो ओवर करंट हो चुका है, 5 एम्पियर से ज्यादा करंट आ रहा है, बट मैंने एक टाइम सेटिंग भी दे दिया है कि 0.5 सेकंड के बाद ही रिले काम करेगा, सो रिले पहले 5 एम्पियर से ज्यादा करंट सेंस कर लिए बट 0.5 सेकंड दैट इज कॉल्ड द डेफिनेट टाइम डिले इज गिवन, सो दैट डेफिनेट टाइम के बाद ही रिले काम करना चालू कर रहा है, सो दैट इज कॉल्ड द डेफिनेट टाइम ओवर करंट रिले। नीचे जाओ थोड़ा, और यहाँ पर देखो दैट इज द इनवर्स टाइम ओवर करंट रिले, ग्राफ में जाओ देखो इनवर्स टाइप मतलब टाइम के साथ करंट का इनवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स, यहाँ पर देखो जितना ज्यादा करंट फ्लो होगा उतना ही मेरा टाइम कम लग रहा है, ओके, सो करंट इज लार्ज टाइम इज गेटिंग लोअर, ओके, दैट इज कॉल्ड द इनवर्स टाइम ओवर करंट रिले। ऑल्सो वी हैव सम IDMT रिले जो यहाँ पर शायद नहीं दिया गया, हाँ है, नीचे है, नीचे जाओ, That is inverse definite minimum, select करो line को IDMT, thank you, IDMT relay is very very important, जब तुम लोग theory देखोगे तब देखना कि IDMT that is inverse definite minimum time over current relay,
इसका मतलब यहाँ पर इनवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स भी है, डेफिनेट टाइम भी है, मतलब इनवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब टाइम के साथ करंट इनवर्स, जितना ज्यादा करंट टाइम कम, बट देयर इज सम डेफिनेट मिनिमम टाइम, कुछ टाइम यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। मतलब यही है कि लार्ज करंट फ्लो होगा तो मेरा टाइम कम लगेगा, बट यहाँ पर भी कुछ टाइम हम लोग सेट करेंगे कि कुछ टाइम सेकेंड के बाद ही रिले ऑपरेट करेगा, ठीक है। ये सब थ्योरी में बताया जाएगा, अभी इसको कुछ भी जरूरी नहीं है, सिंपल हम लोग चार क्लासिफिकेशन देख लिए। वन इज इनवर्स टाइप ओवर करंट रिले, अनदर इज इंस्टेंटेनियस टाइप ओवर करंट रिले, अनदर इज डेफिनेट टाइम ओवर करंट रिले, एंड अनदर वन इन लास्ट वन दैट इज इनवर्स डेफिनेट मिनिमम टाइम ओवर करंट रिले। ओके, और भी कुछ है दैट इज एक्सट्रीमली इनवर्स ओवर करंट रिले, वेरी इनवर्स ओवर करंट रिले, ये सब भी होता है रिलेशन, तो सब थ्योरी में बताया जाएगा। फिर आगे नीचे जाओ। हेलो सप्तर्षि, आर यू देयर? यस सर, यस ओके। हेलो सप्तर्षि, थोड़ा नीचे जाओ। सिमुलेशन पार्ट। ओके, प्लीज गो टू द सिमुलेशन। As it is a virtual lab, that's why we have to do everything in virtually. And I think you are familiar with the relay, but अगर ये obviously offline class होता तो और भी अच्छे से बोल सकते थे board में, लेकिन यहाँ पर हम लोग जितना कोशिश कर रहे हैं। फिर नीचे जाओ, यहाँ पर नीचे सीधा simulation में चले जाओ, या इक्विपमेंट में जाओ। इक्विपमेंट में क्या है, इक्विपमेंट में दिखाओ एक बार। ओके, गो टू द कनेक्शन डायग्राम वंस अगेन। ओके, दिस इज द ओवर करंट रिले सेट, दिस इज द ओवर करंट रिले सेट जो हम लोगों के लैब में भी है। ये ओवर करंट रिले सेट जो हम लोग अभी हम लोग ये वर्चुअली करेंगे, लेकिन वर्चुअली हम लोग जो काम करने जा रहे हैं उसको ही जब ऑफलाइन क्लास चालू होगा एक बार दिखा देंगे कि प्रैक्टिकली ये हार्डवेयर सेटअप में कैसे हम लोग करेंगे, ठीक है। सेम सब कुछ सेम होगा, लेकिन सेटअप देखना चाहिए सबको, तो सेटअप देख लेंगे हम लोग हार्डवेयर में, ठीक है। गो टू द कनेक्शन डायग्राम एक बार जाओ। दिस इज द कनेक्शन डायग्राम ऑफ द ओवर करंट रिले, बट यहाँ से कुछ समझ में नहीं आएगा, सीधा सिमुलेशन में चले जाते हैं हम लोग। ये ऑब्जर्वेशन टेबल में देखो क्या है। गो टू द सिमुलेशन पार्ट राइट नाउ। So this is the simulation part. Shoptoshi sir, please explain this one. Okay. So here you can see that here first we must set the time. Okay. So if we set the time, then if after setting the time in the relay. When we increase the current, and when the current is increasing after a certain time, then our relay is going to act. Is that right, sir? Hello. Yes. Excellent. Okay. So what can we do now, sir? Can we set the time? Yes, you can set. Oh, okay. So you can see here in the bottom of this window you can see the time setting. So here positive and negative two switch are there. So if we increase and we can increase or decrease the time. Okay, first we can increase the time up to a certain limit. You can see if we increase the time,
from here to here, that is 180 degree. And after that, here you can also see, I think it is the current. It is the plug setting current is the 2.50 ampere. And we already save the time in the relay. After that, when we increase the current, when the current, here the rated current is 2.50 ampere. If we increase the current beyond the rated current, then what happens? Then relay is going to act. Okay. Now see, increase the current. I am increasing the current in the left hand, in the right hand side. You can see another window is there. Here, increase current and decrease current. We can use the two switches there. So if we push the increased current, then you can see the current is increasing. 0.4 ampere, after the 0.6 ampere, 0.8 1 ampere. Relay current is 1 ampere, 1.2 ampere. But it is now below of the rated current. Okay, 2.50 ampere. Okay. If we further increase the current 1.4 ampere, 1.6, 1.8, 2 ampere, it is also below the plug setting current. Okay, that is 2.50 ampere. If we further increase it, 2.6 ampere. You can clearly see when we set the current 2.6 ampere, then the relay is going to act. Okay, the relay is going to act. You can clearly see. If we further increase the current 2.8 ampere, then you can see that the relay is acting. Okay. And here also you can see the time in the stop clock. You can see the time. So after the 61 or 62 seconds, the relay is back to its original position. Okay. And also it is decreasing. Okay. Shoptasi, after this experiment, can I share my screen also? Yes, sir. You can. Okay. Let you first. Okay. Okay. So I'm make me host. Yes, sir. Already making you host, sir. No, I have changed it. Okay. Yes, sir, you are the host now. And one thing is that Zoom time limit is ending. If the Zoom time limit is ending, then please join again using the same link. Okay, thank you, but I think within the time we will just complete our experiment. Is it visible? Screen is visible? Yes, sir. Okay, thank you. Now, see, at first, we may set our current. There is a pickup current at 3.7 ampere, maybe, or 5 ampere, or 6.25 ampere, anything. But 3.75 at first we have set. Now, we may give some time as it is plus, we are clicking the plus signal, then the delay time it is increasing. That is the definite time. As we have already told you, there is time setting, there is a definite time. We are increasing that time, that after some delay, it will work. Relay current, 3.75 के ऊपर जब जाएगा 3.75 एम्पीयर के ऊपर जब जाएगा तब ये रिले स्टार्ट होगा. उसके बाद कुछ डेफिनेट टाइम जो हम लोग गिवन है, जो हम लोग दे रहे हैं, उसके बाद ये काम करना चालू होगा. ओके, हियर प्लग सेटिंग दिस इज 3.75. इसका मतलब 3.75 एम्पीयर नहीं है, इसका और भी कुछ फॉर्मूला है, सब कुछ है.
लेकिन उस थ्योरी में हम लोग थ्योरी के डिटेल्स में हम लोग अभी नहीं घुस रहे. सिंपल वे में सोच लो कि 3.75 एम्पीयर से ज्यादा होगा रिले करंट या फिर फॉल्ट करंट तो ये काम करना चालू होगा, बस और कुछ नहीं. तो मैंने कुछ यहाँ पर टाइम दे दिए और जब करंट धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है लाइन में, जो लाइन करंट है वो धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, लाइन करंट जब इंक्रीज होगा उस हिसाब से मेरा रिले करंट भी इंक्रीज होगा. ओके ये मैंने वी आर इंक्रीजिंग द करंट दैट मींस द लाइन करंट इंक्रीज हो रहा है. ठीक है, सपोज नॉर्मली लाइन में 1.2 एम्पीयर करंट, नॉर्मली लाइन में कुछ करंट जा रहा है सपोज 100 एम्पीयर या फिर 50 एम्पीयर करंट जा रहा है. अब एक रिले कॉइल, तुम लोग करंट ट्रांसफार्मर पढ़ रहे हो, डिक्रीजर पढ़ रहे, तो करंट ट्रांसफार्मर में क्या होता है ना, करंट ट्रांसफार्मर में एक एंड में मतलब सेकेंडरी एंड में हम लोग रिले कनेक्ट करते हैं. ठीक है, मतलब क्या है ना, हाई करंट टू लो करंट कन्वर्ट कर देता है करंट ट्रांसफार्मर. तो हाई करंट में कुछ लाइन करंट सपोज 50 एम्पीयर या फिर 10 एम्पीयर ऐसा कुछ फ्लो हो रहा है, एंड सेकेंडरी साइड में मेरा करंट ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी साइड में मेरा ये 1.2 एम्पीयर फ्लो हो रहा है जो रिले के थ्रू पास हो रहा है. ठीक है, फाइन. नाउ सपोज कुछ फॉल्ट आ गया, लाइन करंट बहुत ज्यादा बढ़ गया, तो सेकेंडरी साइड करंट ट्रांसफार्मर में वो भी करंट बढ़ जाएगा, तो बढ़ रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है. अब सोचो मेरा ये करंट 5.2 एम्पीयर हो चुका है. ठीक है, अब देखो 5.2 एम्पीयर है तो रिले स्टार्ट हो गया, लेकिन रिले कोई सिग्नल नहीं भेजा है सर्किट ब्रेकर को, क्योंकि कुछ एक टाइम हम लोग सेट किया है. ठीक है, उस टाइम के बाद जब रिले कॉयल जाएगा इस स्क्वायर को टच कर रहा है तो टोटल इंडिकेटर ऑन हो जाएगा, तो रिले सेंस हो जाएगा, रिले ऑन हो चुका है. ठीक है, फाइन. नाउ जब करंट फिर से 3.75 से नीचे आ गया तो रिले फिर से अगेन अपना सेट पॉइंट पे जा रहा है कि रिले फिर से काम करना चालू हो जाएगा. ठीक है, एक चीज देखते हैं, हम लोग 5. समथिंग में दिए थे, अब सीधा 10 एम्पीयर में कर देते हैं. देखो मैंने जैसा बोला कि इनवर्स डेफिनिट मिनिमम टाइम रिले, सो दिस इज द वर्किंग ऑफ इनवर्स डेफिनिट मिनिमम टाइम रिले. कैसे इनवर्स नेचर कैसे आ रहा है, जितना ज्यादा करंट फ्लो हो रहा है उतना ही जल्दी ये मेरा रिले काम कर रहा है. सपोज मैंने फिर से 3.75 से नीचे मेरा करंट फ्लो हो रहा है, सपोज कोई भी फॉल्ट नहीं है तो रिले अगेन प्रीसेट हो गया. ठीक है, अब नॉर्मल कंडीशन 2.4 एम्पीयर करंट जा रहा है, कोई काम नहीं, रिले कुछ काम नहीं कर रहा है, फाइन. मैंने क्या किया, मैंने 3.75 से थोड़ा इंक्रीज किए, देखो ये जो रिले चालू हो गया बट बहुत स्लो जा रहा है. ठीक है, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड द इनवर्स नेचर, जितना ज्यादा करंट उतना लो टाइम उतना फास्ट. 11 एम्पीयर करंट जा रहा है तो उतना फास्ट रिले काम कर रहा है, सो दिस इज द इनवर्स नेचर. एंड व्हाई डेफिनेट मिनिमम टाइम, बिकॉज मैंने सपोज नॉर्मल कंडीशन में फिर से लेके जाता हूं, ये नॉर्मल कंडीशन में मेरा जा रहा है, इज अ नॉर्मल कंडीशन, सेट होने दो, फाइन. देखो यहां पर व्हाई डेफिनेट मिनिमम टाइम, मैंने कुछ टाइम ऐड कर रहा हूं. ठीक है, ऑलरेडी एक टाइम ऑलरेडी गिवन है, यहां पर ऑलरेडी एक टाइम गिवन है, जैसे रिले अब चालू हो गया, 3.75 से ज्यादा करंट जा रहा है तो रिले ऑलरेडी चालू हो गया, तो कुछ टाइम ऑलरेडी गिवन है जो मैंने सेट नहीं कर किया, ये ऑलरेडी कुछ टाइम लगेगा क्योंकि करंट सेंस होने के बाद, रिले कॉइल चार्ज होने के बाद, ये ऑलरेडी कंस्ट्रक्शनली ये लगेगा, मैंने कोई टाइम सेट नहीं किया. ठीक है, अब जब टाइम सेटिंग में जाके मैं कुछ ऐड कर रहा हूँ, ये देखो हियर वी आर एडिंग सम डेफिनेट टाइम. ठीक है, यहाँ पर मैं कुछ टाइम ऐड कर रहा हूँ जो मैंने इंटेंशनली कर रहा हूँ, अपने मन से कर रहा हूँ, कुछ टाइम मुझे इतना टाइम मुझे चाहिए. ठीक है, उसके बाद जब फॉल्ट करंट चालू होगा, फॉल्ट करंट जाएगा तो रिले चालू हो जाएगा, एंड उसके बाद रिले काम करना चालू होगा. ठीक है, सो दैट इज कॉल्ड द इनवर्स डेफिनेट मिनिमम टाइम रिले. इनवर्स नेचर भी है, डेफिनेट टाइम भी है, दैट इज ऑल फॉर दिस एक्सपेरिमेंट. बट लेट मी शो यू अ वीडियो जो इस वेबसाइट में तुम लोग अपने जाकर भी देख सकते हो, जैसे ये वीडियो 1. शब्दोश सर, इज द वीडियो इज विजिबल? यस सर. देखो एक्चुअल रिले जैसे काम करता है, सेट करते ही ऑपरेशन ओवर करते हैं. दिस इज ओवर करंट रिले इनवर्स टाइप.
ये हम लोग एक करंट सेट कर दिए जो पिकअप वैल्यू रिले ट्रिप हो गया फिर से एक बार वीडियो देख लेते हैं एक बार और दिस इज द ओवर करेंट रिले विच हैज इनवर्स नेचर यहां पर हम लोग इनवर्स नेचर में देखो नीचे वाला जो येलो दिख रहा है नीचे वाला दैट इज द पिकअप करेंट सेटिंग ठीक है शायद ये 3 पॉइंट समथिंग कुछ दिखाई नहीं दे रहा है ठीक से लेकिन इसको